हेलो गाइस, नमस्ते। जय हिंद, जय भारत। मैं आपका दोस्त संदीप सिंह आज एक नई वीडियो के साथ आया हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट में एक नई वैकेंसी आई है अटेंडेंट कुकिंग की। इसकी क्वालिफिकेशन है 10वीं और 1 ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए कुकिंग में और 3 साल का एक्सपीरियंस। एज लिमिट होगी 18 से 27। मेल फीमेल कोई भी अप्लाई कर सकता है। जो जितना जल्दी हो उतना जल्दी से अप्लाई कराएं, ठीक है। और लास्ट डेट से पहले इसको अप्लाई करा लें, क्योंकि वेबसाइट में कोई नहीं पता कब चली जाए, एंड हो जाए। इसलिए जय हिंद, जय भारत।